आज मैं कुछ भी नहीं बोलूंगा। हैं? ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? अरे हमारे देश के खिलाफ बोलते हो, शर्म आनी चाहिए। वैभव चिसोरिया का ये ब्लॉग है और मैं कहूंगा कि पनीर लगाना है सर आपको? आज मैं कुछ भी नहीं बोलूंगा। हैं? ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? हाँ, तो वैभव चिसोरिया जी का ये जो चैनल है इसमें बहुत सारे लोग आए देखिए और अच्छा काम करे वैभव जी भी और इसमें अच्छे सुझाव दिए। सर आप कहते हैं आप कहते हैं आज सोच कहाँ पहुँच चुकी है। भारत का विनाश की बात करते हैं। महात्मा गांधी जी की आप बात कर रहे थे ना, महात्मा गांधी जी को हम पूछते हैं और हमेशा पूछते रहेंगे। महात्मा गांधी जी हमारी जिंदगी है, आप सिर्फ उनको हथियार समझते हो। और मैं कहना चाहता हूँ, अरे हमारे देश के खिलाफ बोलते हो, शर्म आनी चाहिए आपको। बहुत बहुत शुक्रिया। वैभव अक्सर यहाँ आ जाते हैं डिबेट जहाँ मैं करता हूँ। वैभव चिसोरिया का ये ब्लॉग है और मैं कहूँगा कि मुझे नहीं मालूम इसमें क्या वो दिखाते हैं क्या है, लेकिन इन्होंने कहा और मैं क्योंकि युवाओं को प्रोत्साहित करता हूँ, कोई रचनात्मक कोई कला की दृष्टि से कोई कंस्ट्रक्टिव अप्रोच के साथ ये प्रोग्राम करते हो तो उसको जरूर देखिए और उसको आगे बढ़ाइए। वो तमाम सारे लोग जुड़े। देश का निर्माण, राष्ट्र का निर्माण सर्वोपरि है, देश का हित सर्वोपरि है, उसी के अनुसार कोई भी कार्य करें और आगे बढ़ें। थैंक यू सो मच।
भाई 2 चाय कर दो। 2 चाय हो गया 40। लीगल वाले सिर्फ यही ढूंढेंगे, वहाँ जाके ये इंस्पेक्टर से भी सही बात नहीं कर सकते। पनीर लगाना है सर आपको? हाँ। जो मेरे पास नहीं है मैंने सो गाइस अब समय आ चुका है इस व्लॉग को एंड करने का, और मैंने आज पूरे व्लॉग में कुछ भी नहीं बोला, साइलेंटली एकदम शूट किया। जो बेस्ट मोमेंट्स लगे, बेस्ट विजुअल्स लगे, वो मैंने रिकॉर्ड किए। सो कमेंट करके बताना आपको साइलेंट व्लॉग कैसा लगा। अब और बस ठीक है, बाकी अब इस व्लॉग को यहाँ करते हैं एंड, और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।